जय हिंद साथियों, मैं पवन कुमार। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं यदि रनिंग के वक्त जो हमारे कई भाई या बहन हैं उनको दौड़ते वक्त जो हमारे पैरों में गोडों से कट कट की आवाज़ आती है, या फिर जो एज के अनुसार जो भी हमारे अंकल, जो भी मतलब दादा ताई चाचा जो भी है, मेरे जो भी साथीगण हैं या बड़े हैं बुजुर्ग हैं, उनको कट कट की आवाज़ आती है, तो उनके लिए मैं कुछ ऐसे 3 नुस्खे बताने वाला हूँ जिससे करके आप बहुत लंबे समय तक आराम पा सकते हैं। तो दोस्तों, उनके अंदर आपको जो पहला जो है उसे मेथी, जो ज़्यादातर सभी किसी भी पंसारी की दुकान पर या वैसी दुकान पर मिल जाएगी, आपको थोड़ी सी मेथी लेनी है। और दोस्तों, उसको रात को हमें भे देना है और सुबह गर्म पानी के साथ उसको चबा चबा करके खाना है और ऊपर से गर्म पानी पी लेना है। और दोस्तों, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं या किसी से हमारे बड़े बुजुर्ग हैं उनसे वो मेथी नहीं चब रही है, तो आपको उनको सीधा निगल जाना है और फिर आपको ऊपर से गर्म पानी पी लेना है। तो ऐसा दोस्तों आप 1 महीने तक करते हैं तो आपकी यह समस्या बहुत लंबे समय तक ख़त्म हो जाएगी या जड़ से चली जाएगी। और दोस्तों, दूसरा जो नुस्खा है उसको आपको दूध में हल्दी मिला करके पीना है। हल्दी के में बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, जिसमें विटामिन, कैल्शियम और जो भी फास्फोरस है वो बहुत सारी मात्रा में पाए जाते हैं। तो आप उसे दूध में थोड़ी सी हल्की मात्रा में हल्दी मिलाकर पी सकते हैं, इससे भी आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और दोस्तों, जो कि एक तीसरा है वो आपको रात के समय में ही करना है। सोते वक्त हमें एक छोटी सी गुड़ की काकरी लेनी है और उसे खा करके हमें उसके ऊपर से दूध पी लेना है। तो दोस्तों, ये तीनों नुस्खे यदि आप रोज़ाना अपनाते हैं 1 महीने तक, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास नई नई वीडियो आ सके। जय हिंद।